सकते हैं। इसमें इतना लूज और का टेप देख सकते हैं, इसमें बार बार प्रॉब्लम आ रही थी। इसकी कितनी चाल और गिरी बुरी तरह से, बहुत ज़्यादा चाल इसमें अंदर टेप, इसी कारण से ये पटाखा भी छोड़ रही थी और ये बहुत ज़्यादा कटिंग प्रॉब्लम कर रही थी।